Hello everyone, this is Divya. Welcome to my channel Banking Goes. This is the evening slot and second part of number system. As we have studied quantitative aptitude number system chapter in the morning, this we are doing in continuation to that. In this lecture, we are going to see four short tricks for calculation of simplification approximation problems. And similarly, what I have said earlier was that the conversion of percentage into fraction, of fraction into percentage conversion. This is the most important part for solving a simplification approximation problem. Without these percentage calculation, it is not possible for you to solve the problem. And even if it is possible for you to solve the problem, but it will waste your most of the time, whereas these questions lies of only 4 to 5 seconds or 10 seconds question maximum. Okay, so first of all, we'll see these tricks, how to solve these tricks, and then we'll move on to percentage fraction conversion. Now you're seeing this question: 2 plus 22 plus triple 2 plus 4 times 2. Okay, 2 plus 22 plus 222 plus 2222. This is the question. If such type of question arises in the simplification problem, as I have told you in the earlier video, we have connected 2-3 short tricks and formed one question. And we have tried to solve that question, and you might have seen that with the help of that tricks, that question got very easy. So if such type of series or such type of question arises in the simplification problem, what you will do is, the trick is very simple, that you will split it 2 into 1 plus 11 plus 111 plus 4 times 1. Okay, you will split this into such type of thing, and then what you will do is, the answer is very simple. 2 into the addition of this 1 plus 11 plus 3 times 1 is very simple. It is 1, 2, 3, 4. Okay. It is very simple. 1, 2, 3, 4. Agar iske jagah 11, 4 times 1 ke jagah 5 times 1 hota, to 1, 2, 3, 4, 5 hamara answer hota bracket ka. Okay. Only of bracket. Multiplied by 2. Humne 2 ko bahar nikal diya. This splitting thing you have to do in many of the questions of simplification problems, because that makes the question solve very easily. Like if you are having 116 or if you are having 106 into 42, you can split this question like 100 plus 6 bracket 42. Means first you'll multiply it by 100 and then add 42 into 6. So these are some tricks we'll see in the next lecture as well. But ये ट्रिक क्या यहाँ पे क्या है, वन आप इसको स्प्लिट कर रहे हो, ये जो क्वेश्चन इसको स्प्लिट कर रहे हो, टू इंटू ब्रैकेट में वन प्लस इलेवन प्लस थ्री टाइम्स वन प्लस फोर टाइम्स वन, आपने इसको स्प्लिट किया. अब हमको ये याद रखना है कि वन प्लस इलेवन प्लस वन थ्री टाइम्स वन प्लस फोर टाइम वन का आंसर 1, 2, 3, 4 है. मतलब चार बार वन है तो लास्ट 4 आएगा, 1, 2, 3, 4. पर अगर 5 बार वन है, 1 प्लस 11 प्लस 3 टाइम्स 1 प्लस 4 टाइम्स 1 प्लस 5 टाइम्स 1, तो क्या आएगा आंसर, 1, 2, 3, 4, 5. ये हमारा आंसर बन जाएगा. अभी ब्रैकेट के बाहर 2 है तो हम 2 से इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा, ओके. 2 इंटू 1, 2, 3, 4, 4 2 8 3 2 6 2 2 4 2 1 2, आंसर हमारा 2, 4, 6, 8. इस क्वेश्चन का आंसर हमारा 2, 4, 6, 8 है. तो ट्रिक वेरी बहुत आसान है. स्प्लिट करेंगे सबसे पहले तो 2 को बाहर निकाल देंगे और फिर 1 प्लस 11 प्लस 3 टाइम्स 1 प्लस 4 टाइम्स 1 और उसका आंसर है 1, 2, 3, 4. फिर 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आंसर हमारा आ जाएगा. सेकेंड ट्रिक क्या है, अगर वही क्वेश्चन पॉइंट में है तो 0.22 है, 0.22 है, 0.2 है और 0.22 प्लस 0.3 टाइम्स 2 प्लस 0.4 टाइम्स 2. अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो हम लोग क्या करेंगे, बहुत सिंपल है. इसमें भी हम लोग 2 स्प्लिट करेंगे, 2 को बाहर निकाल देंगे, 0 पॉइंट वैसे ही रहेगा और जो कितने डिजिट्स है यहाँ पे, 4 बार है तो 4, 3, 2, 1. ओके, 4, 3, 2, 1. इससे हम लोग 2 को मल्टीप्लाई कर देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा इसका. ओके, 2 को इसलिए बाहर निकाला है क्योंकि इसमें भी स्प्लिट करके हमारा 0.1 प्लस 0.22
0.11 प्लस 0.111 प्लस 0.4 टाइम्स 1, ऐसा करके ये हमारा स्प्लिटिंग बन जाएगा, क्वेश्चन का स्प्लिट ऐसे होगा। और फिर इसका जो अंदर का आंसर है वो आंसर क्या है, 0.4321, क्योंकि चार बार चार टाइम्स है इसलिए 2 × 0.4321 इसका आंसर जो रहेगा हमारा आंसर बन जाएगा। ठीक है, क्या आंसर रहेगा, 2468 0.8642, ये हमारा आंसर बन जाएगा ये क्वेश्चन का। क्या किया हमने, पूरा क्वेश्चन था उसको स्प्लिट किया 2 × 0.1, क्योंकि यहाँ पे पॉइंट में है, 0.1 प्लस 0.11 प्लस 0.111 प्लस 0.4 टाइम्स 1, और फिर वो ब्रैकेट का आंसर क्या है, 0.4321, क्योंकि चार बार है तो 4321 आएगा, अगर वही पांच बार 2 होता तो 0.54321 आता था, ओके, रिवर्स ऑर्डर में, और उसको हमने फिर 2 से मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारा आंसर आ गया। उसके अलावा जो थर्ड ट्रिक है वो हमारी है 2 + 8 + 22 + 88 + 222 + 88 3 × 8। अगर हमने ये क्वेश्चन को इस तरीके से देखा कि हमने इसके सारे 8 निकाल दिए तो हमारा क्वेश्चन क्या रहेगा, 2 + 22 + 222, ठीक है, यह हमारा क्वेश्चन रहेगा। अगर हमने 2 को निकाल दिया 8 को रहने दिया तो हमारा क्वेश्चन क्या बन जाएगा, ऐसा बन जाएगा, ठीक है, ऐसा बन जाएगा। तो इसको तो अभी हमको सॉल्व करना आता है इस मेथड से, इसको भी अगर 2 के जगह पे 8 रखेंगे तो हमको उसको भी सॉल्व करने आता है, तो सिंपली हम लोग 2 को वैसे ही स्प्लिट करेंगे, 1 + 11 + 111, उसका आंसर क्या था, 3 × 1 = 123, और इसका 8 को बाहर निकाल दिया, 1 + 11 + 111 क्या आएगा आंसर, 123, इन दोनों को सॉल्व करके ऐड कर लेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा, क्या आंसर आ सकता है, 642, और यहाँ पे 8 × 3 = 24 16 18 9, ठीक है, ये हमारा एडिशन कर लेंगे यहाँ पे तो हमारा आंसर बन जाएगा 1230, ये हमारा आंसर बन जाएगा। ओके, तो किस तरीके से सॉल्व करना है आपने समझ लिया, स्प्लिट करके, तो हम लोग 2 की वैसे भी एडिशन है तो हम लोग सेपरेट कर सकते, तो हमने 2 को बाहर अलग से निकाल दिया, 8 को अलग से निकाल दिया, दोनों का एडिशन, दोनों को अलग अलग से एडिशन कैलकुलेशन कर लिया, फिर दोनों को ऐड कर लिया। और इसका हमको ट्रिक पता है कि हम लोग उसको 2 को ब्रैकेट के बाहर निकाल के 1 को ब्रैकेट के अंदर सॉल्व करेंगे और उसका आंसर क्या रहेगा हमारा, 1234, अकॉर्डिंगली जितने नंबर ऑफ टाइम्स वो नंबर रिपीट हुआ है, तो बहुत सिंपल है। उसके अलावा अभी अगर स्क्वायर निकालना है हमको, ओके, इसका स्क्वायर निकालना है 4 × 2 का, तो ये तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन हो गया, ये तो आप सॉल्व करने के लिए बैठेंगे तो आपका आधा पेपर तो उसी में निकल जाएगा, तो हम इसको कौन से ट्रिक से सॉल्व करेंगे, यहाँ पे भी हम लोग स्प्लिट करेंगे, 2 को बाहर निकालेंगे, 111 को अंदर स्क्वायर करेंगे, इसको बाहर स्क्वायर करेंगे, ठीक है, इसको स्प्लिट कर दिया हमने, 2 को बाहर स्क्वायर कर रहे हैं हम लोग और 4 × 1 को ब्रैकेट में स्क्वायर कर रहे हैं। अभी इसका ट्रिक हमने मॉर्निंग के स्लॉट में देखा, जो मॉर्निंग का वीडियो था नंबर सिस्टम का पार्ट 1, उसमें हमने इसका ट्रिक देखा कि 4 × 1 या 5 × 1 या 6 × 1 का भी हम लोग स्क्वायर निकाल सकते हैं। तो कैसे निकालेंगे हम लोग, इसका रहेगा तो कैसे रहेगा, 1 2 3 4 3 2 1, ये इसका स्क्वायर बन जाएगा, 4 times है तो 4 तक जाएगा, बाद में रिवर्स ऑर्डर में आएगा, ठीक है, 4 × 1 है तो 1 2 3 4 जाएगा, फिर रिवर्स ऑर्डर में जाएगा, उसी की जगह अगर 5 times होता तो 5 तक जाता था, फिर 5 4 3 2 1 ऐसे सामने आता था, 1 2 3 4 5 4 3 2 1 ऐसे आंसर आता था, पर अभी 4 times है तो उसका आंसर ये बन गया, ये उसका स्क्वायर बन गया, और यहाँ पे 2 का स्क्वायर क्या है, 4 को इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा इसका आंसर आ जाएगा, क्या रहेगा आंसर, 4 × 1 = 8 4 × 3 = 12 4 × 4 = 16 17 4 × 4 = 13 4 × 8 = 9 4 × 4, ये हमारा आंसर बन जाएगा, 4 9 3 7 2 8 4, इतने बड़े इसका स्क्वायर हमने 2 सेकंड में निकाल दिया। तो ये ट्रिक है उसकी कि हम लोगों को अगर ऐसे रिपीटेटिव नंबर्स का स्क्वायर आता है तो सबसे पहले हम लोग उसको स्प्लिट करेंगे 1 के नंबर में, और जो नंबर रहेगा उसको बाहर निकाल देंगे, उसका स्क्वायर बाहर करेंगे और 1
जितने भी टाइम्स रिपीट हो रहा है उसका स्क्वायर निकालेंगे. अगर वो रिपीट हो रहा है, इफ इट इज रिपीटिंग 4 times देन विल गो टू 1, 2, 3, 4 एंड देन इन रिवर्स ऑर्डर 3, 2, 1. इफ इट इज रिपीटिंग 2 times विल गो 1, 2 एंड देन रिवर्स ऑर्डर 1 एंड देन विल टेक आउट द स्क्वायर ऑफ द रिमेनिंग नंबर एंड विल मल्टीप्लाई बोथ द नंबर्स एंड देन विल गेट आर आंसर. दीज आर द 4 शॉर्ट ट्रिक्स. नाउ विल मूव ऑन टू परसेंटेज कन्वर्जन इन टू फ्रैक्शन. फॉर दिस यू हैव टू टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस टेबल एंड यू हैव टू जस्ट एट वॉट विच एवर प्लेस यू आर स्टार्टिंग यू हैव टू पेस्ट दिस सो दैट एवरी टाइम यू लुक इन टू इट यूल लर्न दैट. You have to remember these very, you have to remember these by heart because these are very important for simplification calculation. And you know that for prelims examination, mostly 10 marks simplification questions are asked and for mains examination, 5 marks questions are asked. So it becomes very important part for you and scoring as well. So सबसे पहले हम लोग question देखेंगे क्या है और उसके बाद हम लोग ये देखेंगे. क्वेश्चन हमारा है 12.5% ऑफ 85, 5/7% ऑफ 11,200. दिस इज अ वेरी वेरी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन एंड दिस इज द क्वेश्चन आस्क इन द एग्जामिनेशन. ओके, दिस इज द क्वेश्चन आस्क इन द एग्जामिनेशन एंड आई हैव टेकन फ्रॉम इट. सो ये क्वेश्चन हमारा है, ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड है. अगर हम लोग नॉर्मल मेथड से कैलकुलेट करेंगे तो हमारा 12 2 24 25/2 का परसेंटेज हमको निकालना पड़ेगा, उसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 85, 5/7% से और उसका 11,200 हमको निकालना पड़ेगा. तो ये बॉडमास रूल से हम लोग कैलकुलेट करते हैं सिंप्लीफिकेशन प्रॉब्लम. सिंप्लीफिकेशन का चैप्टर जब हम लोग स्टार्ट करेंगे तब हम लोग उसके रूल्स देखेंगे, पर टिल देन हमको सबसे पहले ये देखना ज़रूरी है. तो क्वेश्चन को हम लोग साइड में रखेंगे, ये देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग ये क्वेश्चन ईजिली सॉल्व कर सकते हैं कि नहीं देखेंगे. एक वन इज इक्वल टू 100%, मतलब एक कोई सर्कल, एक कोई थिंग है, लाइक स्क्वायर है, ये एक है, एक यूनिट है, तो इसका मतलब ये 100% हुआ. ओके, 100% में हम लोग उसको गिनते हैं. सो 1 is equal to 100% या 100% मतलब क्या होता है, 100 divided by 100, तो इसका आंसर होता है 1. इसीलिए 1 is equal to 100%. 1 1/2 is equal to 50%. 50% मतलब 50 divided by 100, 0 0 कट जाएगा, 5 1 5, 5 2 10, 1/2 is 50%. 1/2 is equal to 50%. 1/3 is equal to 33/1/3%, और 33.33% is equal to 1/3. 1/3 is 33.33%. 1/4 is 25%. 1/5 is 20%. 25% कैलकुलेट करेंगे हम लोग तो कैसे आएगा, 25 divided by 100 हमारा आएगा, तो 25 1s are 25, 25 4s are 100, तो 1/4 मतलब 25%. सिमिलरली 1/5 मतलब 20%. 1/6 मतलब 16/2/3%, 2/3%, और 16.66% is equal to 1/6. वैसे ही 1/7 is equal to 14, 2/7%. 1/8 is equal to 12, 1/2%. 1/9 is equal to 11, 1/9%. उसका दूसरा, और अगर हमको 2/9 आया तो यहाँ पे 11 के जगह हमारा 22 आ जाएगा और 1/9% वैसे ही रहेगा. ठीक है, ऐसे कर सकते हैं हम लोग. अगर 4/9 आया 5/9 आया तो 11 × 5 times कर देंगे और 1/9%. 1/10 is equal to 10%. 1/11 is equal to 9. 1/11%, वैसे ही 1/11 को अगर 4/11 आया तो 9 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे, 9 4 = 36. 1/11 is 4/11. ये हमारा आंसर बन जाएगा. ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये बेसिक है, इससे हम लोग कुछ भी और कैलकुलेट कर सकते हैं अगर कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस आते हैं तो. 7/8 is 87. 1/2%. 6/7 is 85. 5/7%. 5/7 is 71. 3/7%. 4/7 is 57. 1/7%. 3/7 is 42. 6/7%. अगर ये क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, अगर ये फ्रैक्शन को सॉल्व, परसेंटेज को सॉल्व करेंगे, तो ये हमारा फ्रैक्शन आंसर आता है. तो हम लोग ऑलरेडी कन्वर्टेड लर्न करेंगे, बाय हार्ट लर्न करेंगे, सो दैट हमको ये परसेंटेज का क्वेश्चन आ गया, ऐसा कोई परसेंटेज आ गया, तो हम लोग डायरेक्ट इसको लिखेंगे, इसको नहीं लिखेंगे क्वेश्चन में. 5/8 है तो 62. 1/2% और 62.5%. 2/3 है तो 66.66% और 66. 2/3.
2/5 is 40%, 3/5 is 60%, 4/5 is 80%, 5/6 is 83.33% और 83 1/3%. 1/3 मतलब होता है 33.33, 2/3 होता मतलब होता है 66.66, ओके. 5/6 83, 1/3%, 3/8 37, हाफ, हाफ मतलब 0.5 भी होता है और 1/2 भी होता है. 2/11 इज 18, 2/11 जैसे हमने यहाँ पे देखा था 1/9 है तो 11 1/9 है, यहाँ पे 2/9 आ गया तो यहाँ पे भी 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे भी 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 18 2/11% आ जाएगा. 2/9 रहेगा तो 11 को हमने यहाँ पे देखा था कि 1/11 है, यहाँ 2 से मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे भी 2 से मल्टीप्लाई होगा, यहाँ पे भी 2 से मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ का आ जाएगा, सॉरी यहाँ का, हाँ नहीं दिस इज 1/11, वो तो उस इसका हो गया 1/9 आ गया तो यहाँ पे भी 2 से मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग, यहाँ पे भी 2 से मल्टीप्लाई, यहाँ पे भी 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आएगा 22 2/9 और यहाँ पे 2/9 आएगा जो यहाँ पे हमने सॉल्व किया. अभी इसके ये चार्ट तो हमारे पास रहेगा. एट द एंड ऑफ द वीडियो व्हाट यू विल डू इज टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस दिस बोर्ड सो दैट यू कैन लर्न इट. नाउ विल मूव ऑन टू आवर क्वेश्चन. 12/12 1/2%, 1/2 मतलब 0.5, 12.5% ऑफ 85, 5/7% ऑफ 11,200. तो 12 1/2 यहाँ पे हम लोग ढूंढेंगे कहाँ पे है तो ओके 12 1/2 ये हमारा हो गया, मतलब 12 1/2 का परसेंट डायरेक्टली हमारा क्या आ जाएगा 1/8 आ जाएगा ऑफ मतलब मल्टीप्लाई. 85 5/7 हमारा कहाँ पे, यहाँ पे है जिसका कन्वर्जन क्या है 6/7 आ गया, उसके बाद ऑफ 11,200 ये हमारा क्वेश्चन बन जाएगा. अभी इसको हम लोग सॉल्व करेंगे जब तो हमारा आंसर डायरेक्टली आ जाएगा. तो करके देखते हैं, सबसे पहले तो यहाँ से हटा देंगे 2 और 4 कर 3 2 3 जा 2 4 जा ओके 3 बाय ये कर दिया 4 को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया हमने 4 2 जा 8 4 8 जा 32 ओके 7 4 जा 400 इंटू 1200 इसका आंसर आ जाएगा ओके 1200 इसका आंसर आ जाएगा. ये क्वेश्चन का इतने कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन को हमने विद इन अ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड सॉल्व किया क्योंकि हमको ये टेबल पता था तो हमको ये लर्न करना पड़ेगा तो ही हम सिंप्लीफिकेशन के प्रॉब्लम्स बहुत इजीली सॉल्व कर पाएंगे. सो आई होप यू लर्न दिस आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ वीडियो यू विल टेक अ स्क्रीनशॉट. दिस बोर्ड विल बी केप्ट फॉर 4 to 5 seconds and you can take the screenshot. You learn it by heart and then in the next video we are going to see some of the tricks or simplification and approximation will start and with the help of the question only we'll relate to these conversions and short tricks and then we'll solve the questions. The level of the questions will be easy to difficult, easy, moderate and then difficult. We'll take each of the type of the questions, 2-3 questions are of each of the type of questions. So till then, thank you so much for watching the video. For rest of the tricks of these question and the part 1 of number system, you can just go to the description box, you'll get the link, or in the playlist of the channel Banking Goals, you can get the banking course playlist, and at that same playlist, in the playlist, you can get all the videos of this series from the first day. So you can also watch those videos as well. Till then, thank you so much for watching the video. Do like my video, subscribe my channel and do press the bell icon so that you will be notified whenever I'll post a video. Thank you so much.